आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि बीमार चूज़ों का इलाज कैसे करें, उनको कौन सी दवाई दें और कितनी मिकदार में दें। सबसे पहले आपने लेना है ये वाला पाउडर जिसका नाम है सिलेक्ट्रोमन फोर्ट। दूसरे नंबर पे आपने लेना है एनरोसिम 100 मिलीलीटर। इन दोनों की मिकदार भी बता देता हूँ आपको कि इन दोनों की दवाइयों की मिकदार कितनी डालनी है और कितने पानी में डालनी है और कितने चूज़ों के लिए कितनी मिकदार चाहिए होती है। 500 चूज़े के लिए जो है ना आपने इलेक्ट्रोमन फोर्ट का आपने जो है ना 10 ग्राम पाउडर डालना है 5 लीटर पानी के अंदर, यानी कि फी लीटर 2 ग्राम सिलेक्ट्रोमन फोर्ट के। और एनरोसिम का आपने जो है ना 1.5 सीसी फी लीटर पानी के अंदर डालना है। तो आप 5 लीटर पानी के अंदर कितनी डालेंगे? 7.5 सीसी। पैमाइश के लिए आपने इस तरह की 5 अपने थैलियाँ आपने बनवा लेनी है 10-10 ग्राम की, ताकि आपको दोबारा यानी कि अपना नापना ना पड़े। ये किसी भी आप स्टोर से जाके तुलवा के 10-10 ग्राम के 5 पैकेट बना लें। 5 दिन आपने ये दवाई देनी है इस तरीके से। जैसे ये 5 पैकेट हैं, इसी तरीके से आपने ये 5 पैकेट बनवाने। 3 हो गए, ये 4 हो गया और ये 5 हो गया। ये है जी अपना सिलेक्ट्रोमन फोर्ट के। उसके अलावा जो एनरोसिम है ना, इसकी पैमाइश के लिए आपने लेनी है सुरंज 10 सीसी की। ये सुरंज है 10 सीसी की आपने लेनी है। इसमें आपने जो भरना है 7.5 सीसी 5 लीटर पानी के लिए। 5 लीटर की कैन आपने इस तरह की लेनी है ताकि पैमाइश में बिल्कुल भी कंप्रोमाइज़ ना हो। ये 5 लीटर की कैन है। 5 लीटर की कैन में आपने पानी भरना है। तो आपने इसमें जो है ना सिलेक्ट्रोमन फोर्ट का जो है ना यानी कि 10 ग्राम अपना पाउडर आपने मिक्स करना है। उसके बाद आपने जो है ना 7.5 सीसी एनरोसिम का आपने शामिल करना होगा। सबसे पहले सिलेक्ट्रोमन फोर्ट का जो है ना आपने अपना पाउडर इसके अंदर मिक्स करना है सही तरीके से। ये 10 ग्राम हमने इसके अंदर डाल दिया। आपने भी बिल्कुल 10 ग्राम ही डालना है इसके अंदर। उसके बाद एनरोसिम का आपने 7.5 सीसी यानी कि लिक्विड आपने इसके अंदर डालना है। ये देखें जी, ये 1 सीसी हो गया, 2 सीसी, 3 सीसी, 4 सीसी, 5 सीसी, 6 सीसी, 7 सीसी और यहाँ पे बनेगा ये 7.5 सीसी। ये हम एनरोसिम का 7.5 सीसी हम इसके अंदर भरेंगे। आपने इसको अच्छी तरह से हल कर लेना है ताकि जो है ना दवाई अच्छी तरह से हल हो जाए। हल करके फिर आपने 7.5 सीसी इसके अंदर से भरना है आपने। ये देखें जी, यहाँ पे 7 हो गया, ये 7.5 हो गया। 7.5 हमने सीसी भर लिया है। और अब जो है ना आपने इसको क्या करना है, पानी के अंदर मिक्स करना है। ये बिल्कुल इस तरह से ये पानी के अंदर मिक्स कर दिया। उसके बाद आपने इसका ढकना लगाकर इसको अच्छी तरह से आपने हल करना है ताकि दवाई जो हमने इसके अंदर डाली है सिलेक्ट्रोमन फोर्ट और एनरोसम वो मुकम्मल तौर पर हल हो जाए। उसके बाद आपने क्या करना है, इस दवाई वाले पानी को आपने जो है ना जो चूज़ों को पानी देते हैं जिन बर्तनों में, उनके अंदर आपने कन्वर्ट कर देना है, यानी कि फी लीटर इस तरह से 5 लीटर हो जाएगा। ये 5 लीटर की जो है ना मतलब कि अपना बर्तन है। तो अपना 1 लीटर का जो है ना ये बर्तन है, तो 5 बर्तन है, इसका मतलब 5 लीटर हम इसके अंदर कन्वर्ट कर देंगे। ये बर्तन नंबर 1 है, इसमें हम 1 लीटर डालेंगे। इसमें आपने क्या करना है, 1 लीटर ही पानी डालना है आपने। 1 लीटर इसमें हो जाएगा, बाकी 4 पड़े हैं, 4 लीटर उसमें हो जाएगा, 5 लीटर कंप्लीट हो जाएगा। ये बर्तन नंबर 2 हो गया। आपने दूसरे बर्तन के अंदर भी बिल्कुल 1 लीटर आपने पानी डालना है जिस तरह से आपने पहले वाले बर्तन में डाला था। ये 2 लीटर हो गया जी।
ये तीसरा लीटर हो गया जी। इसमें भी अपना 1 लीटर आपने डाल देना है पानी। अब ये 3 लीटर हो गया जी। ये अपना चौथा बर्तन है, इसके अंदर भी 1 लीटर पानी अपना आपने डालना है, तो ये टोटल हो जाएगा 4 लीटर पानी। उसके बाद ये 5वां बर्तन होगा, यानी कि इसके अंदर भी आपने 1 लीटर पानी डालना, तो ये 5 लीटर पानी पूरा हो जाएगा। और इसके अलावा आपने एक और चीज़ का ख्याल रखना होगा, ये पानी देने से पहले आपने चूज़ों को तकरीबन 7 से 8 घंटे आपने क्या रखना है, प्यासा रखना है, ताकि जब आप दवाई वाला पानी इन चूज़ों के आगे रखें, ताकि प्यास के तहत ये सारा पानी ये पी भी सकें। तो 7 से 8 घंटे आपने मिनिमम लाजमी चूज़ों को प्यासा रखना है, ताकि ये दवाई वाला पानी ये पी सकें। हाँ, लेकर आओ इन 5 बर्तनों को, यानी कि 5 लीटर पानी को। आपने रखना है जी वक्फे वक्फे के अंदर, और ख्याल से चूज़ा कोई नीचे ना आए। देखिए ये बर्तन नंबर 1 हो गया जी। दूसरा बर्तन वहाँ पे आपने रखना है, 2 बर्तन हो गए। देखिए जी प्यास के तहत किस तरह से पानी पी रहे हैं। तो इसलिए जो है ना आपको मैंने कहा है कि आपने जो है ना 7 से 8 घंटे आपने चूज़ों को प्यासा रखना है आपने। ये 2 बर्तन रखे हैं, जिसमें 3 बर्तन अभी मज़ीद रखने हैं यहाँ पे। उसके साथ साथ मैं आपको टेम्परेचर भी दिखा देता हूँ कि अपना इसका कितना टेम्परेचर है। ये देखें जी, ये टेम्परेचर है 33.3 है, मतलब बिल्कुल परफेक्ट है। इनके लिए अपना मिनिमम 33 डिग्री होना चाहिए। तो इससे ऊपर भी नहीं होना चाहिए, ना इससे नीचे होना चाहिए। नीचे थोड़ा बहुत चल जाता है, 30 तक चल जाता है, लेकिन ज़्यादा नीचे ना हो। एक बर्तन यहाँ पे रख दिया गया है, एक वहाँ पे रख दिया गया है, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। ये टोटल 4 हो गए। एक बर्तन मज़ीद आ रहा है। इस चूज़े को उठाओ, ये चूज़ा जो है दब गया है। इस चूज़े को उठाओ। इसको पानी पिलाओ अपने हाथों से, इसको अपने हाथों से पानी पिलाओ, ताकि ये पानी पी सके। तो भाई साइड पे कर उनको, इसको पानी पिलाओ ना सबसे पहले। उन चूज़ों को साइड पे करके सबसे पहले इसको पानी पिलाओ। वो जो चूज़ा बैठा है उसको पानी पिलाओ, वो भी सुस्त हो रहा है। पिलाओ पिलाओ पिलाओ, इसको पिलाओ, पानी पिलाओ अपने हाथ से इसको।